दोस्तों, आज जो नुस्खा आपके साथ हम साझा कर रहे हैं वो हमने पहले प्रयोग कर लिया है। उसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। मात्र 10 सेकंड से लेके और 1 मिनट के अंदर इसका जो है रिज़ल्ट आ जाता है। जिन लोगों को काफ़ी खांसी है और खांसी में घरघराहट सी आवाज़ आती है, कुछ ऐसा आता है कि जैसे यहाँ पर कुछ फंसा हुआ हो, और जब आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर आपके टेस्ट करके आपका एक टेस्ट करता है जिसे बोलते हैं सीआरपी टेस्ट। सीआरपी टेस्ट का मतलब होता है कि आपकी चेस्ट के अंदर जो कफ जम गया है उसकी जांच करना। आपकी चेस्ट में जमे हुए कफ को बाहर निकालने के लिए जो है आपको क्या करना चाहिए। डॉक्टर जो एलोपैथी के डॉक्टर हैं वो आपको क्या देते हैं क्या नहीं देते हैं हम नहीं जानते, लेकिन आयुर्वेद में ऐसा क्या है जो सेकंडों में जो है आपको रिजल्ट दे और 100% सक्सेसफुल उसका रिजल्ट हो। ऐसा क्या है, लेकिन उससे पहले थोड़ा हम विचार कर लेते हैं कि हमें ये समस्या होती क्यों है। सबसे पहले ये जो रोग होता है, जो कफ होता है, कफ जब हमारे शरीर में कफ बढ़ता है तो वायु और पित्त के कारण वो चेस्ट पे आकर के सूख जाता है, और जब वो सूखता है तो यहीं पर जमा हो जाता है, और कभी कभार जो है वो हमारे श्वास नली के आसपास आता है तो उससे हमें खांसी होती है। ठीक है, अब हम इसको उखाड़ने के लिए जो है क्या करते हैं, गर्म चीज़ों का सेवन करते हैं। और गर्म चीज़ों का सेवन करने से और थोड़ी देर के लिए तो हमें आराम होता है, रिलैक्स महसूस होता है, लेकिन थोड़ी देर के बाद दोबारा से हमें वही समस्या शुरू हो जाती है। अब उस समस्या से निपटने के लिए आयुर्वेद में क्या है, एक व्यास फार्मेसी और पतंजलि, दिव्या फार्मेसी और बैद्यनाथ और डाबर, ये 4 फार्मेसियाँ तो इस चीज़ को ज़रूर बनाती हैं। औरों का हमें पता नहीं, और हम भी बनाते हैं। लेकिन आपके आसपास जो कोई मेडिकल स्टोर हो या पतंजलि का स्टोर हो या कोई पंसारी हो, वहाँ जा कर के आप एक टेबलेट लेके आना, एलाधिवटी, जो मुश्किल से 70-80 रुपए की आती होंगी, शायद 40 गोली की एक डब्बी आती है। वो जो है गोलियाँ लेकर के आओ, उनको चूसो। एक जैसे 2 गोली सुबह चूसनी है, 2 गोली दोपहर में चूसनी है और 2 गोली आपको शाम के वक्त चूसनी है। ये 6 गोलियां जब आप चूस लोगे तो आपको कम से कम 30-35% आराम हो चुका होगा, और 3 या 4 दिन में आपके छाती के अंदर जमा हुआ कफ सारा का सारा बाहर निकल जाएगा और आप एकदम स्वस्थ हो जाएंगे। ऐसी ही जानकारी के लिए जो है, यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, ताकि आगे जो कोई वीडियो हम आपके साथ साझा करें तो उसकी जानकारी आपको मिल सके। नमस्कार, वंदे मातरम, जय सिया राम।